रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफिस होंगे। तो खैर चलिए आज का व्लॉग शुरू करते हैं। तो आज है जुम्मा, तो अभी जुम्मा पढ़ के आए हूँ, तो आप सबको मैं जैसे जुम्मा मुबारक बहुत बहुत। तो जैसा कि आपको पता है कि फ़्लड आया हुआ है, यानी कि सैलाब। तो जहाँ पर मेरी खाला ने घर लिया ना, उसके सामने एक न्यू घर बन रहा है। तो वहाँ पर ना एक बाबा जी चुंगी बेरी कर रहे थे, यानी कि तो वो उनका भी वो बताने लग गए, यानी कि अपने बारे में कि मेरा भी घर जो सा ना पानी बहा के ले गया, बैल बकरियां सब सारा सामान, तो बेचारे वो इधर किराए पे रह रहे हैं आके। तो वो रोने लग गए, यानी कि काफ़ी नुकसान। जाहिर सी बात है, एक चीज़ उनकी पानी बहा के ले गया तो उनके पास तो रहा ही कुछ नहीं। तो खैर वो बहुत रोने लग गए। तो मैंने पता अभी फ़ोन किया अपने कज़न को कि वो इधर आए, कहते नहीं वो चले गए मैं यहाँ से। तो उस दिन बता रहे थे कि उन्होंने अपना ID कार्ड भी दिखाया, यानी कि राजनपुर में रहता हूँ, ताकि हमें झूठ ना लगे कि ये झूठ बोल रहे हैं। तो कहता हमारी किसी ने इमदाद नहीं की, यानी कि कोई नहीं वहाँ पर आया। तो कहता सब कुछ बैब हो गया है मेरा। तो यार बहुत दुख हुआ। तो अल्लाह ताला सबकी मुश्किलात को आसान करे। जिन जिन का नुकसान हुआ है, जिनका नुकसान हुआ, अल्लाह सबकी मुश्किलात आसान करे। तो मैं सोच रहा हूँ कि ना मैं बाइक चेंज कर लूँ, यानी कि न्यू ले लूँ, क्योंकि इसकी भी हालत जो सी है ना थोड़ी ख़राब हुई है। तो इसको खैर 4 साल हो गए, 16 मॉडल है मेरी। नहीं 4 साल नहीं, मैं जो लगा शायद 2020 है। 6 साल हो गए, यानी कि 16 में ली थी ना। तो 17, 18, 19, 20, 21, 22, 4, 5, 6 या 7 साल हुए हैं सर। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं उसको चेंज कर लूँ, क्योंकि ठीक तो मैंने इसको सारा भी करवाना है, इसका ये शायद भी टूट गया है, यानी कि मेरी बाइक इस वक्त काफ़ी चल चुकी हुई है। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं चेंज कर लूँ, क्योंकि 125 मैंने नहीं लेना। 125 मेरे घर वालों को बिल्कुल नहीं पसंद है, ख़ास तौर पे मेरी मामा को, और पापा तो मानेंगे ही नहीं ना। तो दुआ करें आपके भाई को गाड़ी मिल जाए, ठीक है, बाइक की ज़रूरत ही ना पड़े। इंशाल्लाह आप सब मिलकर दुआ करें कि गाड़ी मिल जाए, तो बाइक की हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इंशाल्लाह हम एक ही बड़ी गाड़ी लेंगे, बट बाइक भी लेनी है, क्योंकि नहीं माइंड बन रहा है, सोच रहा हूँ कि बाइक चेंज कर लूँ, सोच रहा हूँ अभी। तो बारिश भी जो इंसान स्टार्ट हो गई है, और बहुत प्यारी साफ साफ हवा भी चल रही है, और काफ़ी तेज़ बारिश हो रही है माशाल्लाह। देखने के लिए आए हैं मुर्गियाँ, यानी कि मेरा माइंड बन रहा है कि मैं ना मुर्गियाँ वगैरह घर में रखने लूँगी। देखो पर्शियन कैट गाइस, पर्शियन कैट, कबूतर भी है, नहीं वानी है, इधर भी है। ये कौन सी है? चीनी है, ये चीनी है। दोनों की मां इन्हें थोड़ा। और ये वो सिलेंट होते हैं वो, हाँ। और वो ऊपर वो बीच क्या कहते हैं इसको? ये भी मुर्गी है, वो साथ क्या गाइना फ्लोजी, वो इस तरह का खबर कर एक मिनट, वो अंकल वो निकाल दो। अंकल ये कौन सी है? ये भी सील है, ये भी सील पड़ी हुई है, सील इनों की माँ है बेटे। नहीं छोड़ दे। क्वेश्चन कैट थे कितनी प्यारी है। अच्छा ये है अंकल, और ये इसको क्या हुआ अंकल? ये वैसे लेटा हुआ। अच्छा ये भी कुकड़ है, ये मुर्गा है। इसका क्या रेट है? ये भी मुर्गी है। वो मुझे गुद्दे डाले हैं बिल्ली। अंकल जी वो क्या नाम है उसका? ये कुकड़ी, ये कैसी? ये वाला कुछ 4000 नहीं, ये कौन सी है? वो गोल्डन फैंटम पड़ी हुई है। अच्छा, वो जोड़ा आपको मिल जाएगा 3500 रुपये का है। 45 शादी नहीं है आपके पास है? सिंपल नहीं है, सील है सर। और ये क्या चीज़ है? ये सुरहाब है। सुरहाब जोड़ा बेटे आपको 5000 रुपये का जोड़ा है। दाऊद ना यार कुछ ठीक हो गया। पर्शियन कैट भी है। तो वो छोटे चूजे नहीं मिल जाएंगे आपको? छोटे चूजे वो पड़े हुए हैं 100 रुपये का, 90 रुपये का आए वो किधर? ये क्या नाम है जी? वो देसी है। देसी इसमें थोड़ा बड़ा साइज ही मिल जाएगा हमें। तो ये भी ऊपर मुर्गी वो पीली है।
ऑलरेडी अभी 12 बज रहे हैं, यानी कि दोपहर तो हो ही गई है। पहले मैं सुबह उठा 4 बजे, मेरी यानी कि अजान हो रही थी फजर की, तो मैं उठ गया था। मैंने कहा अभी मैं उठ के नमाज़ पढ़ता हूँ, फिर मैं सो गया। तो आज मेरा दिल था कि मैं नान चाय खाऊँगा, मगर नहीं खाए क्योंकि सुबह उठे ही नहीं लेट, तो अभी तो मिलने कोई नहीं है। मैंने कहा घर में ही कोई सैंडविच और शेक वगैरह पी लेते हैं। तो बड़ा दिल कर रहा था कि नान चाय आज खाऊँ। नमाज़ पढ़ने उठा भी हूँ, फिर सो गया दोबारा। जो इंसान अपने आ चुके हैं, ये सैंडविच मेकर में बनाऊँ, क्या डिज़ाइन है। हाँ, समोसा सैंडविच है, तो समोसा सैंडविच बोला करें। हम मुर्गियाँ वगैरह रखते भी हैं, तो इधर बहुत अच्छे तरीके से रखी जा सकती हैं, यानी कि ये इतने तो ये यानी कि ईंटें वगैरह लगी हैं, तो बंदा इधर से वो होती नहीं है, ऐसे क्या कहते हैं जाली टाइप बंदा यहाँ से ऐसी लगवा ले, ऐसी तो यहाँ पर यानी कि रखी जा सकती हैं। मगर पहले अभी हम घर वालों से पूछेंगे तो फिर ही रखेंगे। और हमारा गुलाब का पौधा बेचारा ये मेरे हाल से काट दिया है मेरे पापा ने, कटा हुआ ये देखिए, यहाँ से कांटे देखे कितने हैं ये। आज का दून सब लोग हैं ना वहीं ख़त्म करते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, इसको ज़्यादा लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो जितना हो सकता है। और वीडियो को शुरू से लेकर ना एंड तक देखा करो। और कल है पाकिस्तान का फ़ाइनल। कल पाकिस्तान मैच हार चुका है, यानी कि कल जुमा था, तो कल पाकिस्तान वर्सेस श्रीलंका का मैच था, वो हार चुका है पाकिस्तान। तो कल इंशाल्लाह फ़ाइनल मैच है पाकिस्तान का श्रीलंका के साथ, तो इंशाल्लाह कल हम वो देखेंगे, तो बहुत मज़ा आएगा वो भी देखने का, क्योंकि कल फ़ाइनल मैच है एशिया कप का। तो चैनल को सब्सक्राइब जितना हो सकता है करो। ओके, अल्लाह हाफिज़।